क्षेत्र में गत कई दिनों से तेज धूप में भीषण गर्मी के चलते जहां आमजन परेशान था, वहीं बुधवार को दोपहर बाद अचानक मौसम का मिजाज बदला। तेज अंधड़ के साथ और झोंकों के साथ आई बारिश और बारिश के साथ चने और बेर के आकार के ओले पड़ने से लोगों में अफरा तफरी मच गई। लोग ओले से बचने के लिए दुकानों व घरों में घुस गए। वहीं कस्बे के कई जगह बिजली के तार टूट गए, जिससे बाईपास रोड पर लोगों को पानी की पीने की समस्या हो गई। कई घंटों तक तारों को जोड़ा गया, कई जगह पक्षी मरने की जानकारी भी मिली। इधर बारिश के साथ आए ओलों से आमजन को गर्मी से निजात मिली है।